हम MTF टेक्निकल से बोल रहे हैं दोस्तों। आप लोगों के लिए हम एक अनबॉक्सिंग का वीडियो लेके आए हैं, जो कि देख सकते हैं ये कंपनी एटॉप है और इसका परफॉर्मेंस किस तरह का है। चलिए हम इसको अनबॉक्सिंग कराते हैं और उसके बाद इसका हम आपको साउंड टेस्ट करके दिखाएंगे किस तरीके का है। उससे पहले हम कुछ सामान आपको और दिखाते हैं, जो कि 410 मेटल प्लेयर है। इसका क्वालिटी आप देखिए, ये मेटल में है। तो एक पेयर बैक बॉक्स फिट करने के लिए ये हो गया, और ये HF हो गया दोस्तों। ये टोन का है दोस्तों, ये ऑडियो टोन नहीं है, बट ये टोन के नाम से ही आता है। मेड इन इंडिया है दोस्तों। ये 450 है, जो कि देख सकते हैं आप। इसका फिनिशिंग भी काफ़ी बेहतर है। और ये देखिए दोस्तों, और इसके बाद हम इसका बोर्ड दिखाते हैं दोस्तों, जो कि इसमें लगने वाला है। जो कि ये भी 450 ऑडियो टोन का ही है। इसका हम कंपनी वेरिफिकेशन आपको कराते हैं। ये देखिए, तो ये हो गया, इसको रखते हैं दोस्तों। और इसके बाद दोनों HF एक ही है दोस्तों, इसलिए चलिए आइए हम इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। किस तरीके का ये दोस्तों स्पीकर है, ये आप हमें कमेंट में बता सकते हैं दोस्तों। वीडियो अगर थोड़ा लंबा हो जाए तो आप स्किप ना करें, इसको देखें। और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों पैकिंग काफ़ी अच्छा है, आप देख रहे हैं ऊपर से भी है, और किस तरीके का इन्वेलर के अंदर में डाला हुआ है। अंदर में भी देख सकते हैं 2 लेयर है। तो इसको हम हटाते हैं दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, इसका मैग्नेट 190/20 का है और 2.5 इंची कॉइल के अंदर में है, जो कि 300 वाटेज है। और इसका पुश टर्मिनल आप देख रहे हैं किस तरीके का है। और पेपर कॉन जो इसमें दोस्तों लगा है, नॉन प्रेस पेपर कॉन है, वायर सील्डेड नहीं है, बट काफ़ी अच्छा है। और इसमें जो स्पाइडर लगी हुई है, ये सिलिकॉन की है दोस्तों, आप ये देख पा रहे होंगे। पेपर भी 4 लेयर में है दोस्तों, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पेपर है। तो इतने सारे सामान हो गए दोस्तों, और इसको चलिए हम फिटिंग करके आपको इसका साउंड टेस्ट करवाते हैं। ये दोस्तों हम इसका साउंड टेस्ट करा देते हैं आपको। चलिए हम इसको प्ले करके दिखाते हैं। और इस बॉक्स का साउंड क्वालिटी कैसा लगा दोस्तों आप हमें बताएं। कल 15 अगस्त है, इसके लिए कोई भाई का था जो बहुत जल्दी में देना पड़ा, जिसका हम डिटेल वीडियो नहीं बना सके। नेक्स्ट टाइम हम आपके लिए डिटेल वीडियो बनाएंगे। और हमारे वीडियो पे आप कमेंट ज़रूर करें। इसमें जाली थी दोस्तों, हम अभी नया नहीं कर पाए हैं, क्योंकि ये अभी जा रहा है। कोई किसी भाई का जिद था कि हम अभी ही लेके जाएंगे, तो अभी हम उनको दे रहे हैं। हम कल गोडाउन से नया जाली निकाल के फिर उनको केयर करके कल टाइट हो जाएगा, बट अभी ले जा रहे हैं। रात भर के लिए और कोई स्पीकर में होल वगैरह ना कर दे, इसके लिए हम उनको इसी जाली में दे रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मिलते हैं। धन्यवाद।